Alright, so welcome back to the channel guys and I hope you all are doing really fine. So वीडियो के टाइटल से तो आपको पता लग ही गया होगा कि आज की वीडियो फुली डेडिकेटेड होगी जो नई गाड़ी ली है उस पर। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बता दूं वो गाड़ी मेरी नहीं है, वो गाड़ी ली है उत्कर्ष ने और गाड़ी को 1 से 2 दिन ही हुआ है एंड मैं भी फ़र्स्ट टाइम आज उसमें बैठूँगा। सो काफ़ी एक्साइटेड है। नई इनोवा ली है, अभी मेरे को मॉडल नंबर वगैरह पता नहीं है। सो आज हम जा रहे हैं टोयोटा के शोरूम और उसके अंदर कुछ एक्सेसरीज़ मिसिंग थी जो उस टाइम अवेलेबल नहीं थी। सो वही आज हम फिट करवा के आएंगे। सो फटाफट चलते हैं, लेट हो रहे हैं और निकलते हैं और आपको दिखाता हूँ पूरा कि कैसे एक्सेसरीज़ लगी हैं और अंदर से दिखाता हूँ आपको शोरूम का। तो चलिए फटाफट चलते हैं। Just another day and I needed you most. हाँ यार 2-3 काम रह रहे थे वो करवाने हैं और नंबर प्लेट लगवानी है। बुकिंग करवाई सर? हाँ दिनेश जी को मालूम है। Running for my life, nobody's here to hold me tonight. Running for my life, nobody's gonna make this right. ऑल राइट, सो अभी टोयोटा के शोरूम अपन आ गए हैं। एक्सेसरीज़ लगने को गाड़ी भेज दी है और अभी मैं पीछे दिखाता हूँ। देखो कितनी गाड़ी खड़ी हैं। संडे का दिन है और बहुत लोग आए हुए हैं। मौसम भी बड़ा अच्छा है, बड़ा मज़ा आ रहा है आज तो। एंड ये है टोयोटा का ग्रेस टोयोटा, सेक्टर 37 में पड़ता है आई थिंक। और हवा काफ़ी तेज़ चल रही है आज, मौसम बहुत बढ़िया है। सो मैं यहाँ पे अभी घूम रहा हूँ उत्कर्ष के साथ ही। ऑलराइट, सो यहाँ पे घूमते घूमते क्या मिला है अपन को, ये देखो यहाँ से दिखाते हैं। लैंड क्रूज़र, और ये भी कौन सा मॉडल होगा, ये GLX VA 2009 मॉडल आई गेस। एंड इसकी एक ख़ास बात दिखाते हैं, अभी अभी नोटिस किया हमने, आई होप आपको सुनाई दे। बुलेट प्रूफ कांच लगे हुए हैं और क्या सॉलिड है। इतने सॉलिड कांच मैंने ज़िंदगी में नहीं देखे होंगे किसी गाड़ी पे। बहुत ही सॉलिड कांच लगे हुए हैं। एंड ये हमने जैसे सर्च किया है, थोड़ा बहुत पता करने में पता चला है कि ये गाड़ी है जनरल स्टील्स वालों की। एंड इसकी 2-3 चीज़ें और मैं आपको दिखाता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये एक यहाँ वेंट लगा हुआ है, छोटा सा राउंड। सो ये गार्ड्स वगैरह के लिए होता था कि अगर बाय चांस कोई भी ऐसी मिसहैपनिंग होती है सो यहाँ पे हमेशा एक आर्म्ड गार्ड बैठा रहेगा। एंड अगर कुछ भी होता है सो वो यहाँ से शूट वगैरह कर सकता है, गेस इसीलिए होगा। एंड एक और चीज़ जो बहुत ही यूनिक है ऐसी गाड़ियों में, वो आपको दिखाता हूँ। एक मिनट, ये आई होप कि आपको ये हैच दिख रहे होंगे ऊपर। आई गेस थोड़ा सा ऊपर चढ़ के ट्राई करते हैं तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे ये हैच लगे हुए हैं। तो ये दो हैच लगे हुए हैं। हैच एक तरीके से सनरूफ जैसा अपन देखते हैं और गाड़ियों में। सो ये एक तरीके से हैच है जो कि आप इमरजेंसी के टाइम यूज़ कर सकते हैं। एंड इतना मैं आपको नहीं डिटेल में बता सकता। सो ये फर्स्ट ऐसी गाड़ी मैंने देखी है जो बुलेट प्रूफ है। एंड फटाफट अंदर चलते हैं और अंदर आपको दिखाता हूँ। सो चलिए चलते हैं फटाफट। Drop.
ज़्यादा भीड़ नहीं है, काफ़ी खाली खाली पड़ा है। तो अपन यहाँ बैठे टाइम पास कर रहे हैं, अभी पानी पी रहे हैं। कम से कम 1 घंटा लगेगा गाड़ी तैयार होने में। पर ये शोरूम इतना बड़ा है, यहाँ ज़रूरत से ज़्यादा ही शांति है एकदम। ऐसा 10-20 लोग काम कर रहे हैं यहाँ और आवाज़ फिर भी नहीं आ रही। मुश्किल से कुछ आवाज़ आती है, कोई बंदा आसपास से जाता है पानी पूछता हुआ। बाहर से हम लोगों ने खाना ऑर्डर किया हुआ है, टाइम लगेगा, खा के कुछ आए नहीं थे। खाना आ जाए फटाफट, खा पी के देखते हैं अभी कहाँ जाना है। और क्या, संडे आज निकल जाएगा इन्हीं कामों में। और मैं धीरे इसीलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ कोई तेज़ बात कर नहीं रहा। अगर मैं करने लगूँगा तो सब देखने लगेंगे। हाँ जी, थैंक यू यार। चलिए, अपनी कॉफ़ी आ गई है और इन्जॉय करते हैं। एंड तब तक के लिए थोड़ा और वेट करते हैं, मिलते हैं आपको जब काम हो जाता है। चलिए फिर। चलो पैसे खाने के चक्कर में चले यार, मैप लगा दे तू। चलो। That you would understand if I was fragile in your hand. You looked away when ऑलराइट, सो काम हो गया आज अपना। टाइम ज़्यादा नहीं लगा, 2-2.5 घंटे अपने को लगे। बट अभी फ्री हो गए हैं और यहाँ से सीधा अभी घर जाएंगे। सो आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। सो ये वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। एंड तब तक के लिए एज़ यूजुअल, ईट हेल्दी, स्टे फिट एंड राइड सेफ। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए चलो चलते हैं। ये बढ़िया। भी बर्गर खा के आया है, ये बकवास कर रहा है ये, ठीक है।